गुड मॉर्निंग दोस्तों, आपका स्वागत है संदीप के ब्लॉग्स में। और आज के वीडियो में कुछ चटपटे से अटपटे सवालों के जवाब जानने के लिए लाइन पे आते हैं और देखते हैं कि जिस तरह आप लोग अपनी दुनिया में नया साल मनाने आ रहे हैं। और आज के दिन जो है, आज आखिरी साल का दिन है जहां पे हम लोग एंजॉयमेंट करते हैं और जो पूरे साल का नया इंतज़ार करते हैं कि नए साल आने के बाद। तो आप लोग जानते हैं कि नया साल आने वाला है और बीता हुआ साल जाने वाला है, जिसके लिए लोग आज एंजॉयमेंट करते हैं। पूरे शहर, पूरे आउट ऑफ कंट्री, यहाँ तक कि देश विदेश हर जगह जो है नए साल के बारे में आज लोग काफ़ी धूमधाम से मनाते हैं। जो एंजॉयमेंट करते हैं कि पुराना साल बीता है और नया साल के एंजॉयमेंट में नया नया हर्ष होती है और किस प्रकार से हम एंजॉयमेंट करना चाहिए, उसके साथ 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 अपनी पूरी फैमिली के साथ एंजॉय करते हैं कि पूरी साल तक वो खुशी से अपना जीवन यापन कर सकें। आपका स्वागत है संदीप के ब्लॉग्स में और चैनल को सब्सक्राइब करना भूलें नहीं। आगे भी वीडियो आपको इसी तरह मिलते रहेंगे। लेकिन नया साल के लिए सभी को हैप्पी न्यू ईयर।